अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पंजाब वालेओ अमरूद ते आड़ू फल गए ने, फले भी इस तरह ने कि आपस विच फल रल गए ने जी। अमरूद का फल ख़त्म हो रहा है और मज़ीद दोबारा फुल चक रहे जी। और आड़ू माशाल्लाह भरपूर जवानी चाहिए, फल तैयार है माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है मालिक। देख लो जी, टहनियाँ जमीन लगी पी, देखो फल दे वजन की वजह।